जैसे ही विंटर स्टार्ट होता है वैसे ही कोल्ड, कफ और गला ख़राब होना शुरू हो जाता है। ऑलमोस्ट हर साल सबको ये प्रॉब्लम होती है। इसका मेन रीज़न सिर्फ ठंडी हवा नहीं, बल्कि विंटर्स में हम क्लोज रूम्स में रहते हैं, विंडोज़ बंद होती हैं और फ्रेश एयर कम होती है, जिसकी वजह से वायरस का एक से दूसरे में स्प्रेड होना ईजी हो जाता है। और ठंडी हवा की वजह से नाक और गला ड्राई रहता है। ड्राइनेस की वजह से इन्फेक्शन का बॉडी के अंदर जाना ईजी हो जाता है। इसलिए विंटर्स में वार्म वाटर पीना इम्पॉर्टेंट है। सोते वक्त नाक और गला कवर रखो और हाथ धोना बिल्कुल इग्नोर मत करो। और अगर बार बार कोल्ड हो रहा है तो इम्यूनिटी पे थोड़ा ध्यान देना इम्पॉर्टेंट है।